तो आज हम पढ़ेंगे साउंड ऑफ वॉवेल ए। साउंड ऑफ वॉवेल ए की ये तीसरी वीडियो है, ठीक है? तो स्टार्ट करते हैं। जब लास्ट में ए एन डी आएगा तो बोलेंगे एंड, ठीक है? बी ए एन डी बैंड, एच ए एन डी हैंड, एल ए एन डी लैंड, आर ए एन डी रैंड, एस ए एन डी सैंड, डब्ल्यू ए एन डी वैंड। जब लास्ट में ए एन ई आएगा तो बोलेंगे एन, ठीक है? बी ए एन ई बेन, सी ए एन ई केन, एल ए एन ई लेन, जे ए एन ई जेन, पी ए एन ई पेन, वी ए एन ई वैन, एस ए एन ई सेन, एम ए एन ई मेन। लास्ट में ए जी ई आएगा तो बोलेंगे एज, ठीक है? सी ए जी ई केज, जी ए जी ई गेज, एम ए जी ई मेज, पी ए जी ई पेज, आर ए जी ई रेज, एस ए जी ई सेज, डब्ल्यू ए जी ई वेज। लास्ट में ए आई एन आएगा तो बोलेंगे एन, ठीक है? बी ए आई एन बेन, एफ ए आई एन फेन, जी ए आई एन गेन, एल ए आई एन लेन, एम ए आई एन मेन, सी एच ए आई एन चेन, पी ए आई एन पेन, आर ए आई एन रेन, ठीक है? लास्ट में ए टी ई आएगा तो बोलेंगे एट, जैसे कि एफ ए टी ई फेट, जी ए टी ई गेट, एल ए टी ई लेट, एम ए टी ई मेट, आर ए टी ई रेट, डी ए टी ई डेट, पी एल ए टी ई प्लेट। लास्ट में ए टी सी एच आएगा तो बोलेंगे एच, ठीक है? जैसे कि बी ए टी सी एच बैच, सी ए टी सी एच कैच, एच ए
टी सी एच, हैच, एल ए टी सी एच, लैच, एम ए टी सी एच, मैच, पी ए टी सी एच, पैच। ठीक है। लास्ट में ए आर के आएगा तो बोलेंगे आर्क, बी ए आर के, बार्क, सी ए आर के, कार्क, डी ए आर के, डार्क, एल ए आर के, लार्क, एम ए आर के, मार्क, पी ए आर के, पार्क, एस एच ए आर के, शार्क। लास्ट में ए एम ई आएगा तो बोलेंगे एम। क्या बोलेंगे? सी ए एम ई, केम, डी ए एम ई, डेम, एफ ए एम ई, फेम, जी ए एम ई, गेम, एल ए एम ई, लेम, एन ए एम ई, नेम, एस ए एम ई, सेम, टी ए एम ई, टेम। ठीक है, समझ में आ गया सबको? इस वीडियो को कम से कम 4-5 बार देखेंगे, उसके बाद सारी वीडियोस से प्रैक्टिस करेंगे। ठीक है? हमने इसके ऊपर 3 वीडियोस बनाई हैं। तीनों वीडियोस को सीरियल वाइज देख के प्रैक्टिस करो सब लोग। ठीक है? ठीक है, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।